एवरीवन वेलकम टू टेस्ट फेस्ट। आज हम बना रहे हैं फ्रीक्वेंटली मेरे घर में बनने वाले सबका फेवरेट चिकन करी। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसके लिए मैं ले रही हूँ 1 kg चिकन और इसके मसाला पेस्ट पहले तैयार कर लेते हैं। मैंने लिया है फ्रेश कोरिएंडर, मिंट लीव्स, ग्रीन चिलीज। ये सारे चीज़ों को मिक्सी जार में डाल के अच्छे से मिक्सी में पेस्ट बना लेते हैं। इसके साथ में डाल रही हूँ 2 बड़े टेबल स्पून दही, थोड़ा सा पानी डालकर उसका अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं। देखिए पेस्ट तैयार है। चलिए हम अपना करी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। एक पैन में ले रही हूँ 3 टेबलस्पून ऑयल। इसमें डालते हैं 1/2 टीस्पून जीरा और 1/4 टीस्पून शाही जीरा। इन दोनों को साथ में डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है करी को। अब इसमें डाल रही हूँ 2 मीडियम ऑनियंस फाइनली चॉप करके। अब ये ऑनियंस को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए ऑनियंस को कलर चेंज होने तक हम भून लेते हैं। देखें अब इसमें डाल रही हूँ 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब ऑनियंस को जिंजर गार्लिक के साथ और 5 मिनट भून लेते हैं। अब फ्लेम को धीमी करेंगे, नहीं तो जिंजर गार्लिक चिपक सकता है पैन में। अब इसमें डालते हैं क्लीन किया हुआ चिकन। अब फ्लेम को हाई में रख के अच्छे से 5 मिनट के लिए चिकन को मसाले में भून लेते हैं। चिकन अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें डाल रहे हैं सूखे मसाले, हल्दी, धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर। और चिकन को ये सूखे मसाले के साथ अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ फाइनली चॉप 2 टमाटर। टमाटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चिकन को। अच्छे से पानी छूट रहा है चिकन से। अब इसको कवर करके 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में हम कुक कर लेते हैं चिकन को। देखिए 10 मिनट के बाद फिर से एक बार चला लेते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ पहले से बनाया हुआ ग्रीन मसाला पेस्ट। साथ में डालते हैं 1 टेबलस्पून गरम मसाला और सॉल्ट। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये ग्रीन पेस्ट डालने के बाद हमें लगातार चलाते हुए 5 से 10 मिनट तक अच्छे से पकाना है ग्रेवी कंसिस्टेंसी आने तक। देखिए अच्छे से ग्रेवी बनके तैयार है, हमारा थिक ग्रेवी तैयार है। ठंडा होने के बाद ये ग्रेवी और थिक हो जाता है, इसलिए हम ये स्टेज पे निकाल लेते हैं। हमारा चिकन करी बनके तैयार है। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे राइस, रोटी, नान, पाव किसी के साथ भी